हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल नियति इंटरप्राइज में। आज मैं आपको बताऊंगा जो ये कैट 6 का जैक है उसे हम कैसे पंच करते हैं। तो आप देखेंगे मेरे हाथ में ये कैट 6 का पंच है और ये कैट 6 की वायर है। तो सबसे पहले हम इसको यहाँ से छील लेंगे। अब आप ये देखेंगे हमारे पास वायर है, इसको हम ऐसे फैला लेंगे। इसको यहाँ से काट देंगे। काटने के बाद इसको सीधा कर लेंगे। अभी देखेंगे सर, जो ये जैक है, इस जैक में हमारे पास कुछ वर्ड्स लिखे हुए हैं, जैसे ए बी और बी और ए। तो इसको हम वायर को हमें इसमें हम ए वाला लेते हैं। तो अब देखेंगे ऑरेंज वाइट के साथ ऑरेंज, इसको ऐसे रख लेंगे। ये ऑरेंज वाइट के साथ ऑरेंज। उसके बाद है आपका ये ग्रीन वाइट के साथ ग्रीन। उसके बाद है दोस्तों आपका ये ब्राउन वाइट के साथ ब्राउन। इसको पहले ऐसे फंसा लेंगे। उसके बाद है ग्रीन वाइट के साथ ग्रीन। अब आपके सामने मैंने ये फंसा दिया है, आप देख सकते हैं इस वीडियो में। अब इसको हम पंच कर देंगे। ये हमारा पंचिंग टूल है।